हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। होप आप सब अच्छे होंगे और फिट होंगे एंड फाइन होंगे। तो हम लोग भी एकदम बढ़िया से हैं। अभी दोस्तों सुबह का टाइम हो रहा है और लगभग सुबह के बज गए हैं 10:30। तो हम लोग बिल्कुल रेडी हो गए हैं और हम लोगों की तैयारी है। आज थोड़ा सा हॉस्पिटल जा रहे हैं क्योंकि अभी का थोड़ा सा ना अभी की तबीयत ठीक नहीं है, तो उसे हॉस्पिटल दिखाना है। और आज के मौसम की बात की जाए तो ये देखिए बिल्कुल धुंध सी छाई हुई है और धूप भी निकली हुई है। धूप भी काफ़ी तेज़ है और उसके साथ साथ धुंध भी लगी हुई है। तो यहाँ पे देखो अक्कू भी बिल्कुल रेडी हो गई है। और आज अक्कू को जैसे ही पता चला कि हम हॉस्पिटल जा रहे हैं तो अक्कू क्या करा कि जिद करने लगी कि मैं स्कूल नहीं जाऊंगी, मैं भी आपके के साथ जाऊंगी। और सारे ना जो ये बिस्तर हैं, गद्दे वगैरह सारे धूप में डाल दिए क्योंकि धूप काफ़ी अच्छी है। और आज हम घर में भी नहीं है तो यहाँ पे जो है ना इसलिए नहीं डालते थे क्योंकि यहाँ पे छाया रहती थी तो अभी के लिए धूप नहीं हो पाती थी। तो आज जो हम घर में नहीं है इसलिए गद्दे भी बाहर डाल दिए हैं। और अक्कू अपनी बुआ से बात करिए नीचे, यहाँ पे अभी के भी कपड़े चेंज कराए तो ये मशीन में डाल देंगे। और अंदर ना अभी भी बिल्कुल रेडी हो गया है, यहाँ पे पतिदेव भी रेडी हो गए हैं, है ना। हाँ, और ये देखो अभी को बिल्कुल रेडी कर दिया है। और अभी ने आज वाली ड्रेस पहनी है जो अमित लेके आया था, तो बिल्कुल सही आ रही है अब, लेकिन कैप थोड़ी सी बड़ी हो रही है ना अभी, है ना। और अभी को पता क्या तबीयत खराब हो रही है, अभी को बहुत खांसी हो रही है और उसका गला ना बहुत आवाज़ कर रहा है, तो इसीलिए इसको थोड़ा सा डॉक्टर पे दिखा देंगे आज। तो चलते हैं। और वैसे भी काफ़ी देर हो गई है और मम्मी जी ना घास चले गए हैं, तो बस निकलते हैं। हम लोग सब रेडी हैं। चले तो अभी दोस्तों हम घर से निकल गए हैं और अक्कू के पापा ना अभी को लेके आगे चले गए हैं और मेरे साथ यहाँ पीछे अक्कू चल रही हैं और काफ़ी देर भी हो गई थी। कहाँ है पापा, आवाज़ में। अक्कू आराम से चल। तो अभी हम आ गए हैं रोड में और यहाँ पे है ना मेरी बहन भी जा रही है हमारे साथ क्योंकि सीनू और ऋषु की भी खांसी हो रही है ना। और टॉफी भी खा रहे हैं, ये देखो अक्कू भी टॉफी खा रही है और ऋषु को भी खांसी हो रही है और सीनू को भी। हाँ होगी तभी भी खानी है। बैग भी देना है। और ये गाड़ी भी ले आए हैं और आदू ने यहाँ पे सो गया है। और ये गाड़ी में खाने के लिए ना मेरी बहन ने यहाँ पे किन्नू, बेर और बच्चों के लिए चिप्स भी रख दिए हैं, इन्हें भी उधर रख दो। जा आजा ऋषु, ऋषु आजा, चलो सीनू आजा। लगे ढंग से बिहार चलो। दोस्तों हम पहुंच गए हैं पाली के पानी। और यहाँ पे ना हम पहले भी जब भी हम देवप्रयाग आते हैं या फिर ऊपर की साइड देवप्रयाग से घर जाते समय भी, तो हम पहले भी यहाँ पे हमेशा ही रुकते थे। और यहाँ पे जो है ठंडा सा पानी पी रहे हैं क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल प्राकृतिक स्रोत है। ये देखिए जैसे हमारे धारे पे है वैसे ही है यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा ठंडा ठंडा पानी पियेंगे सब, है ना। गेट बंद है ना, गेट बंद है ना। और बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं, ऋषु और अक्कू और सीनू भी। सीनू और मेरी बहन के पास है यहाँ पे अभी अभी भी ना सो रहा था। कहाँ जा रहे हैं? अभी देख रहा है कि आज मैं कहाँ आ गया। बोले जॉय हेलो। ट्रक वाले भैया ना भी जा रहे थे तो मेरी बहन कह रही है हम दोनों को ना ऐसे देख रहा है, तो मैं कह रही थी ऐसे देख रहा होगा दोनों बहनें कैसे जुड़वा है, एक शक्ल की है दोनों है ना। चलो पानी पियेंगे।
कंफ्यूज हो गए वो दोनों। वो ट्रक वाले भैया ये दोनों कैसे कैसे हैं। बड़ा होगा ना बॉक्स पानी की बोतल निकालो और उससे पियेंगे बच्चे। ये देखो इनकी मस्तियाँ। हेलो करो ऐसे, हेलो करो। मेरे को दिखा दो। ये लो उसी से पियो। ये मैं ऐसा ढक्कन से करूँगा। हाँ क्या तो अभी सब लोगों ने ना यहाँ पे पानी वगैरह पी लिया है और अब हम चल रहे हैं, है ना। आपको चलो नीचे। और बच्चों को तो ना यहाँ पे से जाने का मन नहीं कर रहा क्योंकि उन्हें यहाँ खेलने के लिए मिल गया ना। चलो तो चलते हैं क्योंकि हमें नीचे मार्केट भी जाना है तो देर हो जाएगी काफ़ी। और ना इतनी देर तक ना अभी जब तक हम घर से यहाँ पानी के पानी तक आए अभी ना आराम से सो रहा था और अभी ना उठ गया है देखो। तो अब ऐसे बिठा दिया, इधर उधर देख रहा है अभी भी कि आज मैं कहाँ आ गया, है ना। अभी कहाँ आ गया अभी आज। पीछे से ना आपको और बोल रहे हाय करो हाय करो। ये देखो बच्चों ने खूब दंगा मचा रखा है पीछे। कभी जूता निकाल रहा, कभी सीट में कूद रहा है ना रिशु। रिशु गग्गू गग्गू हमारे साथ बैठेगा पीछे। तो अभी दोस्तों हम आ गए हैं देवराग से और टाइम हो गया है लगभग 3 बज गए हैं। तो अभी मैं अपनी बहन के घर पे रुकी हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे पानी वगैरह पियेंगे। और क्योंकि ना अब एकदम से गाड़ी से उतर के ना बहुत ज़्यादा थकान भी हो रही है और चढ़ाई चढ़ने की ना अभी हिम्मत भी नहीं है। तो थोड़ा चाय पानी पी लेंगे यहाँ पे, उसके बाद चलेंगे। और वो भी ज़िद कर रही थी कि रुक जाए यहाँ पे थोड़ा चाय पानी वगैरह पी लेना फिर चलेंगे। और धूप निकल गई है बिल्कुल सामने पहाड़ों पर और दिन के बज गए हैं 3। और ये देखो यहाँ पे ना बच्चे खाने लग गए। क्या क्या खा रहे हो? ये केक। मैं जेब में 3 फोन हो रहे भाई। किस किस के हैं? हमारे होंगे। चलो पानी ये आ गया हमारे लिए। ये पानी आ गया है। ये मार्क्सम माय लव माय हबी अपनी मां। और अभी देखो यहाँ पे आराम से लेटा हुआ है। अभी लात मार रहा है जैसे अपने सीनू तो ना गाड़ी में सो गया था, है ना सीनू। अभी नींद के मूड में बोल नहीं रहा है। और अभी मेरी बहन यहाँ पे बना रही है, चाय बना रही है सबके लिए। तो अभी ना मेरी बहन ने चाय बना दी है और ये चाय है, चाय के साथ नमकीन भी ले आई है और रस भी ले आई है साथ में। तो अब सब बैठ के ना यहाँ पे चाय पियेंगे। और अभी ना देखो कैसे अभी भी ना मेरी बहन को देख रहा है कि ये मेरी मम्मी के जैसे लग रही है ना। अभी देख रहा है। ये तो नहीं है मेरी मम्मी। आपको की मम्मी कौन है? अभी तो मम्मी तो मैं हूँ। नहीं अभी तो मेरा बेटा। नहीं, मेरी मम्मी की चोट यहाँ पर लग रखी है, आपकी यहाँ पे लग रखी है। और ऋषु की मम्मी कौन है? ऋषु आपकी मम्मी कौन है? देखो बाबू, ये फोटो खींच रहा ये फोटो खींचने में बिजी हो रखा है अभी तीनों। तो चलो चाय पीते हैं। ये तो स्कूल में पैंट तक आनी है बदलनी। चल बदल लेगी ना। चप्पल पैर मत चलते हैं। तो अभी बहन ने ना चाय वगैरह पिला ली और चाय पी ली। अब हम चल रहे हैं घर, है ना। और बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि चाय पी के ना थकान मिट गई। गाड़ी की जो थकान थी। हाँ चलो मासी को बाय कर। बाय सीनू। बाय बाय ऋषु मासी को बाय कर। और गुन्नू भी स्कूल से आ गई है ना। बाय ऋषु बाय। चल और ये देखो ऊपर रोड में ना बच्चे भी आ गए हैं, बच्चों की छुट्टी हो गई है। चल चल चल। और यहाँ पे जिम्मी लेटा हुआ है और आर्ची। और आर्ची भी ना यहाँ हमारे पीछे पीछे आ रहा है। उसको फिर से यही लग रहा है कि मैं रिंकी हूँ। और अक्कू के पापा ना अभी को लेके आगे के चले गए। चलो अक्कू। पापा को देख के पर पापा ऐसा नहीं लग रहा कि आप मौसा हो। मौसा? किसका? इस कुत्ते का? ये ऐसा भगा रहा है। तो अभी हम ना धारे पे पहुंच गए हैं और यहाँ पे ना ये देखो स्कूल के बच्चे पानी वगैरह पी रहे हैं। कुछ बच्चे चले गए हैं और ये कह रहे हैं कि यहाँ पे थोड़ी देर फिर से रुक जाए, इनको ज्यादा थक लग रही है। पानी जा रहा है मेरे
अभी यहाँ पे ना आर्यन ने पकड़ा है अभी को, क्योंकि मेरे पास ना ये बैग है और पतिदेव गए हैं वहाँ पे पानी पे धारे में मुंह हाथ धोने के लिए। अभी टेंडू आज अभी भी देख रहा है कि मैं कहाँ कहाँ घुमा रहे हैं मुझे, है ना अभी, है ना। अबे नहीं लग रहा, वो तो लंबा है ना। तो ऐसे पकड़ लो ना उसको ऐसे सर से यार। बचा गए तुम। चलो तो यहाँ पे है ना आर्यन भी मिल गया और आइस भी मिल गया। तो आइस अब ना आपको को यहाँ से लेके जाएगा। ये आइस की ना ड्यूटी रहती है ना, जब स्कूल से भी आती है ना आइस ही लेके आता है। चलो और जब मैं स्कूल में नहीं जाती फिर भी मेरे को कंधे दादी चलो से भूल गई है। भीतर रखो ये। अभी गुड्डी के बाद है तो पहले कपड़े बदलते। करा तो पहले। चल करो मुंह दबाइए। तो अभी ना हम लोग घर पहुंच गए हैं और किस्मत से सांस फूल गई है घर आते आते। तो अभी ना नीचे वाले रूम में है अपनी बुआ के पास और फटाफट से चेंज कर लेते हैं। फिर सारे बिस्तर जो है बाहर है, सुबह से डाले हुए हैं तो उनको भी अंदर रखना है। काफ़ी सारे कपड़े भी फैलाए हुए हैं नीचे। तो अभी दोस्तों शाम के बज गए हैं लगभग 6 और घर आके ना थोड़ा खाना वगैरह खाया, उसके बाद साफ़ सफाई करी घर की। और अभी ना यहाँ पे चूल्हे में मैं बना रही हूँ सब्जी रात की। तो आज की जो है सब्जी बन रही है मिक्स वेज, जो मैंने यहाँ पे काट दी है सब्जी। तो यहाँ पे बस तैयारी है सब्जी डालने की। और ये है अक्कू अब बना। हेलो दोस्तों, नमस्ते। अभी ना मैं बाजार गई थी और हम बाजार से घूम के आ गए और लेके हम वो भी लागे दवाई। और यहाँ पे देखो इस भैंस को, ये भैंस ना यहाँ पे छू गई। देखो कैसे कर रहा है। ये देखो मम्मी को देखो। ये ना मम्मी ने लिपस्टिक लगाई थी थोड़ी, देखो तो यहाँ से हट गई और यहाँ पे लग रखी है, ऊपर की भी लग रखी है। और यहाँ देखो यहाँ, तो हम ऊपर चलते हैं और यहाँ पे मम्मी का फोन है। देखो दरवाजा भी लगा रखा है, लगा। सही बन गया है। डापन तो पर आई ना अपना मेरे भयंकर मैं शरीर गिल्लू के लिए पता पैंट तो देख लो पहले अपनी। गागू गागू तो अभी दोस्तों टाइम हो गया लगभग 9 बज गए हैं और हम आ गए हैं ऊपर वाले रूम में खाना वगैरह खाकर। तो यहाँ पे ना ये देखो अभी को ना काफ़ी ज़्यादा ना खांसी हो रही है और नाक भी बह रही है। तो हम इसे डॉक्टर के पास लेके गए थे तो दवाइयाँ लेके आए हैं। तो अब ना बस दवाइयाँ ही खिलाएंगे। दिखाओ। और अक्कू कह रही है ना मैं खिलाऊंगी भैया को दवाई। खिला लेगी अक्कू? नहीं मैं तो नहीं खिलाऊंगी, मैं तो कह रही हूँ बस मैं तो खाऊंगा। एक इसमें ये भी निकला है, एक ये भी निकला है। आदि वाला ये भी है, छोटी वाली, बहुत छोटी। आपको ऐसे सारी नहीं निकालनी बेटा, पता नहीं चलेगा। उसको रात को जो देनी वो निकाल पहले। तो ये है अभी की दवा। सारी नहीं, ऐसे नहीं करना आपको। बदतमीज।
तो ये है अभी की दवाइयाँ जो हम आज लेके आए हैं और अभी ना अभी को खिलाएंगे ये, है ना अभी। और टकलू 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 ये हंस रहा टकलू टकलू को ना वो हो रही खांसी हो रही, जुकाम भी हो गया ना, नाक बह रही है। तो चलिए दोस्तों अभी को दवाइयाँ वगैरह खिलाते हैं और आज की इस वीडियो को भी यहीं पे ही एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब भी करें। और मैं मिलूँगी आपसे जल्दी ही नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मस्त रहिए। शुभ रात्रि, बाय बाय।